মাই ওল্ড ফ্রেন্ড দীঘা মোহনা মাছের দোকান এবং শঙ্করপুর মৎস্য শিল্প ঘুরতে গিয়েছিলাম। माय फ्रेंड दीघा मोहना और शंकरपुर मत्स्य शिल्प का कुछ व्यू हम लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए, सच बताऊँ तो मेरा जिंदगी में इतना पहली बार वैरायटी का सूटकी देखा है। लाइफ में इतना सूटकी का बाजार कभी नहीं देखा और इतना बड़ा इलिश वो भी पहली बार देखा है। इलिश का साइज देख के मैं तो पहले दूसरा कोई मछली सोच रहा था।